आज सत्संग होगा वाणी पर। वाणी बाबा, बच्चे का नाम बाबा। बच्चे का नाम। वाह, क्या नाम है बाबा। हो गया जाओ। रस्तोगी। Yes, miss. रस्तोगी बॉल लेके आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन ये क्या? रस्तोगी रुक गए। कुछ सोच रहे हैं। आज मेरे बहू की शादी है, आज बहू की शादी है। बाय। हाँ जी, कुछ नहीं। गाड़ी चलाना। बाबा होता है जी बाबा। इसका नाम होगा ग्लाइकोडिन। उत्तम नाम बाबा। क्या नाम दिया है? खांसी। बाप रे, देखो देखो क्या जमाना आ गया है। खुलेआम बियर पी रही है। भगवान उसकी छोड़, इधर देख, सभी लोग बियर पी रहे हैं। हाय राम, तू भी बियर? मॉम, ये मैग्नम बियर है। ये बियर तो है, लेकिन ये नॉन अल्कोहलिक है मम्मा। पर बच्चों, इसके फायदे तो बताओ। बियर में मौजूद सिलिकॉन हड्डियों की डेंसिटी को बढ़ाता है। डायबिटीज का खतरा भी कम हो जाता है। बियर पीने से डैंड्रफ की समस्या भी कम होती है। बियर पीने से किडनी में पत्थर नहीं बनता। यस। बियर पीने से दिल की होने वाली बीमारियों की संभावना भी कम हो जाती है। राइट। और डैड, हर रोज 2 गिलास मैग्नम बियर पीने से स्ट्रेस लेवल डाउन होता है। बियर से बेर न करो, तोरी तोरी पी लिया करो। दद्दू, मेंटोस, दिमाग की बत्ती जला दे।